अभी मार्केट में मस्त कच्चा कच्चा आम आयला है, लेके आओ और पना बनाओ। आम पन्ना सबसे पहले आधा लीटर पानी, फिर एक लैला एक मजनू, दोनों को काटने का और अंदर से दिल निकालने का। अयो गुटली 1 इंच छिलेला अदरक और 2 मिर्ची, हरी लो लाल लो ये तुम्हारी इच्छा। थोड़ा नमक डालने का और 15-20 मिनट पकाने का। फिर क्या जी, इसको पूरा ठंडा करने का, ऐसा बोलने का ठंडा हो जा। फिर इसमें से छिलका अलग गूदा अलग, और मैं तो बोलता छिलका फेंकने का नहीं, नमक लगा के खाने का, बहुत अच्छा लगता। ये भी तुम्हारी इच्छा। ये सारा गूदे को मिक्सी में डालने का, 100 ग्राम चीनी, तुम गुड़ भी ले सकते हैं, थोड़ा काला नमक, थोड़ा काली मिर्च का पाउडर और बुनीला जीरा पाउडर, और तुमको अच्छा लगे तो थोड़ा लाल मिर्च पाउडर। ये सब का पेस्ट बनाने का हमारा सिरप रेडी। और सुनो, इसको 1 महीने तक फ्रिज में रख सकते हैं। फिर क्या, टुकड़ा टुकड़ा बर्फ, थोड़ा पुदीना का पत्ता, हमारा बनेला सिरप